यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो हम करने वाले हैं जीटीए है। तो जैसा कि आप लोगों ने लास्ट एपिसोड देखा होगा, तो सर आप लोगों को तो पता होगा कि यार बेनी की मेरे पास कॉल आई थी और सर बेनी मेरे से ये बोल रहा कि जल्द से जल्द जो है अपने बाइक वाले शोरूम में आ जाए। और जैसे मैं बाइक वाले शोरूम पहुंचना तो सर बेनी मेरे से ये बोल रहा कि सर अभी ना उसका एक दोस्त है जो कि लिबर्टी सिटी से सर बाइकों को इम्पोर्ट करा कर लॉस एंजल्स के अंदर काफी ज्यादा सस्ते प्राइस में बेच रहा है। इसलिए सर मैं अपने बाइक वाले शोरूम के अंदर गया था और वहां पर जाने के बाद मैं और जो बेनी है ना वो सर बेनी के दोस्त की शॉप पे निकल गए थे। मतलब वो दोस्त की शॉप, वो शॉप कम लग रही थी, वो मेरे को भंगार की दुकान ज्यादा लग रही थी। बट कोई नहीं, जैसे करके जो है तुम्हारे भाई यहाँ पर काफी सारी जो बाइक है वो इंपोर्ट करा के लेगा आ चुका सीधा गजर अपनी जो बाइक वाले शोरूम के अंदर। और उसके बाद गजर में उसके बाद जैसे मैं घर पे आ रहा था ना तो गजर घर के अंदर जैसे मैं पहुंचा, डगन बॉस की जो सिक्योरिटी है उसने गजर मेरे ऊपर अटैक कर दिया था। अब गजर मेरे को समझ नहीं आ रहा कि गजर इनको पता कैसे चला कि मैं घर पे आ रहा हूँ। क्या पता गजर ये जो पहले से प्लानिंग करके बैठे थे। अब गजर यहाँ पर काफी सारे जो सिक्योरिटी को तो मैंने मार दिया है, लेकिन गजर अभी यार कुछ पता नहीं भाई यार ये जो कब हमारे कब आ जाए। बाकी सर अभी ना मैंने माइकल की फैमिली को सर एक सीक्रेट बेस में भेज दिया है, यहाँ पर कोई भी नहीं है। बाकी तो यहाँ पर पुलिस वाले बंदे आए हुए हैं तुम्हारी ऐसी की तरह भाई घर खाली करो भाई, पता नहीं कहते क्या ही करना चाह रहे हैं। बट कोई दिक्कत की बात नहीं भाई साहब, टकला ये इतनी देर से इसको देखे जा रहा भाई साहब। अबे डॉक्टर वोक्टर को बुलाओ भाई अगर इनको ठीक ही करना है तो, पता नहीं कहते क्या ही कर रहे हैं। अभी ना लेसर को लाई है, अभी ना लेसर मेरे को तुरंत जो है आप रेंट वाले घर में बुला रहा है। तो कोई नहीं, यहाँ से कैसे अपनी जल्द से गाड़ी को उठाता हूँ और सीधा कैसे अभी ना अब कैसे सीधा अपने रेंट वाले घर पे निकल रहा हूँ, वहीं पे जाकर देखना पड़ेगा क्या सीन है। बाकी एक सेकंड रुक जाइए सर, एक सेकंड भाई साहब, मेरे को जो है थोड़ा ध्यान से निकालना पड़ेगा, नहीं तो भाई अगर चढ़ गए ना तो वैसे यहाँ पर जो है प्रॉब्लम हो जाएगी। बाकी तो भाई पता नहीं कहते ये जो लोग हैं कब तक वापस जाएंगे। और एक सेकंड, ओ भाई किसी अटैक, ओ तेरी भैंस क्या। अब यहाँ तो दोबारा से ये जो गैंग है कि आ चुकी इसकी ऐसी की तैसी। एक सेकंड रुक जाओ, एक सेकंड, तुम्हारी वैसे बेटा हल्के वल्के में ले रहे हो क्या भाई साहब। कल भी अटैक किया था, आज भी अटैक कर रहे हो भाई, करना क्या चाहते हो। अबे पुलिस वाले मैं तो, अबे मुझे क्यों मार रहे हैं भाई, ये मुझे मार रहे हैं, किसको मार रहे हैं। एक घंटे से पता नहीं गोली चलाने में लग रहा है भाई, चलाने वाला नहीं आती नहीं है। ओ भाई साहब, अब गजर मेरे को लग रहा है अपना घर खाली करना पड़ेगा कुछ दिनों के लिए, जब तक गजर यहाँ का जो माहौल है वो शांत नहीं होता। गजर इसको तो मुझे लग रहा है पुलिस वाले फेल दिया। ओ सर जी जल्दी से, ओ अबे मेरे को क्यों मार रहा है भाई ये टकले, तेरी भैंस। एक तो घर में आ रखा है, ऊपर चोर और हो रहा है। ओके गाइस, ये बंदा फाइनली जा चुका है। बट कोई नहीं गाइस, यहाँ पर अपनी गाड़ी को जल्द से उठाता हूँ और सीधे निकलना पड़ेगा, क्योंकि गाइस यहाँ पर अगर मैं कुछ भी देर करूँगा ना, अब गाड़ी स्टार्ट हो जाए भाई। एक सेकंड, मैं गाड़ी में क्या हो गया। ओके गाइस, यहाँ पर गाड़ी भी स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ा बूस्ट लगाने के बाद जो है गाड़ी कंट्रोल में आ चुकी है। पता नहीं गाइस क्या ही हो गया था गाड़ी को भाई, मुझे क्या लग रहा है पीछे वाले जो टायर है वो पंक्चर हो चुका। अब अंकल जी पागल हो चुके हो तुम्हारे, भगा ले इसको। अब आंटी तेरी ऐसी की तैसी, वैसे दिमाग खराब हो रहा है, ऊपर से भाई साहब गाड़ी में लाकर ठोक रही है। तो कोई नहीं गाइस, यहाँ पर जो है भाई साहब सुबह लड़ाई हो गई यार हमारी ये जो डगन बॉस के सिक्योरिटी है इससे। तो भाई अगर आप इस चैनल पे नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक कर देना। इस वीडियो पर मेरे को 3000 लाइक कर लो तो भाई पूरा करा देना। और सर अभी अगर सेकंड चैनल चेकआउट नहीं करता तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिलेगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हो, उस पर जीटी फाइट कर सकते हो। और मेरे को इंस्टाग्राम फॉलो करना बिल्कुल भूलना। तो जैसे निकलता हूँ अपने रेंट वाले घर के लिए। तो क्या जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, तो अपने गाड़ी को भगाते बस सीधा गजर जो है अपने रेंट वाले घर पहुंचने वाला, बस अपने को जो यहाँ से राइट की तरफ लेना है, अपने जो घर है वो आ जाएगा। बाकी अगर माइकल की जो फैमिली है वो गजर कहीं और मैंने शिफ्ट कर दिया है। ओ भाई एक सेकंड, ये क्या बना रखा है ना, ये खुल रहा है क्या। ओके वैसे एक बार मैं गन को जो अंदर की तरफ रख लेता हूँ। नहीं मुझे लगा गजर ये पता नहीं इन्होंने क्या ही बना रखा है। बट कोई नहीं गजर, यहाँ पर जैसे ऊपर की तरफ चलते हैं, क्योंकि गजर लेसन मेरे को जो है ऊपर की तरफ बोल देता कि जल्द से जल्दी आ जाना। बाकी तो कोई नहीं गजर, यहाँ पर जल्द से ऊपर की तरफ मैं आ तो चुका हूँ। और भाई साहब ये क्या सीन है भाई, यहाँ पर लोग वो कर रखा है क्या। एक सेकंड, यहाँ पर तो भाई लोग वो कर रखा हूँ भाई, विंडो पे भाई कैसे ब्लड के निशान रखे हैं। तो कैसे यहाँ पर सबसे पहले ऐसे से जल्दी से बात करता हूँ और पूछता हूँ किधर की तरफ है भाई, यहाँ तो लॉक कर रखा है। तो क्या जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, तो कैसे यहाँ पर जो है गजर मैं रेंट वाले घर के अंदर आ चुका हूँ। बाकी कैसे लेसर ये बोल रहा था कि कैसे किसी पुलिस का सीन ना हो जाए, इसलिए कैसे लेसर ना बाहर से ही लॉक कर देता, मतलब कैसे पूरे टेप वेप चिपका के लॉक कर देता। बट कैसे जो लेसर कर रहा है ठीक कर रहा है। ये रही कैसे लेसर और फ्रैंकली तो यहीं पे है। अब कैसे हाँ जल्द से इनसे बात कर लेता हूँ। बाकी यार यहाँ पर ट्रैवर भी है क्या, एक बार मैं चल के देख लेता हूँ अंदर की तरफ, क्या पता नहीं यार यहाँ पर तो पूरा खाली पड़ा हुआ है। और ये आई थिंक बाथरूम होना चाहिए, मेरे को याद नहीं है। ओके गाइस, ये मुझे लग रहा है बाथरूम ही है। और यहाँ पर भी कोई नहीं है, मुझे लगा जैसे ट्रैवल या अंडर वाटर वहाँ पे होंगे। लेकिन गाइस अभी जो लेसन है इसने गाइस फ्रैंकलिन को ही बुलाया। अभी देख लेते हैं क्या सीन है। बाकी यहाँ पर सबसे पहले लेसर से जैसे बात कर लेता हूँ। तो क्या जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, तो गजर यहाँ पर लेसर से बात हो चुकी है। अब गजर लेसर ये बोले गजर उसने डगन बॉस की जो लोकेशन है वो तो निकाल लिया है, लेकिन गजर वहां पर ना मतलब गजर एक है ना डगन बॉस के अंडर में एक बंदा काम करता है जो कि गजर काफी ज्यादा खतरनाक बंदा है। अब गजर लेसर ये बोला है कि अगर हम गजर उसके पास जाएंगे, मतलब गजर अगर हमने उसको किडनैप कर लेना तो सीधी सी बात है गजर हम जो है इजिली पता लगा पाएंगे कि गजर जो डगन बॉस है वो किधर की तरफ है। अब गजर जो डगन बॉस है उसको तो गजर मारना पड़ेगा, जैसे
करके, क्योंकि गैजर मैं तो सोच रहा था गैजर छोड़ देते हैं, लेकिन गैजर उसने माइकल की फैमिली के ऊपर अटैक करवाया था। तो क्या यहाँ पर मेरे लैस से दोबारा से बात हो चुकी है। ओ एक सेकंड तो कहते बाहर की तरफ आप लोग देख पा रहे ये डगन बॉस के भाई की सिक्योरिटी है क्या? ओ भाई भाई तो कहते यहाँ पर मैंने बालकनी में जो है डगन बॉस की, ओ भाई साहब एक सेकंड चढ़ के कहाँ से आ रहे हैं भाई, एक सेकंड तो कहते यहाँ पर तो कहते मेरे को कुछ अलग ही सीन लग रहा है। ओ भाई साहब यहाँ पर कहते क्या सीन होगा, बाहर की तरफ आप लोग देखो, ओ चढ़ के बैठे हुए भाई, तुम्हारी ऐसी की तैसी। मेरे को लग रहा है ये जो बेस है ये सेफ है, बाहर तरफ कितने सारे, ओ भाई अबे कैसे मर रहे हो भाई, क्या पागल हो गए हो क्या? वो आ रहे गजर ऊपर की तरफ चढ़ के बैठे हुए हैं गजर, मेरे को लग रहा है ये जो है ना मेरा ही वेट कर रहे हैं। तो गजर यहाँ पर बिल्कुल भी सेफ नहीं है, यहाँ पर गजर लैस से बात करनी पड़ेगी, और मैं बोलता हूँ लैस जल्द से निकल ले भाई यहाँ से, बाहर की तरफ जो है डगन बॉस की सिक्योरिटी आ चुकी है। तो क्या यहाँ पर मैंने फैक्ट्री और लैस से बोल दिया है कि तुम जल्द से जो है गाड़ी लेकर निकल जाओ यहाँ से। तो क्या जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, तो यहाँ पर जो हम बाहर की तरफ आ चुके, ओ एक सेकंड गजर यहाँ पर पहले तो उनका मत्था सुझाना पड़ेगा, तुम्हारी भैंस क्या, अबे फ्रैंकली मार, ओ भाई साहब अबे फ्रैंकली हाथ से क्यों मार रहा है भाई, इनकी गन उठा ले, ओ तेरी ऐसी की तैसी, बेटा इतने बड़े हो गए क्या मेरे को मारोगे, तुम्हारी भैंस क्या, बेटा लेसर पे गोली चला रहा है, तेरी ऐसी की तैसी। गजर इनको पता क्या चल रहा है भाई, गजर ये हमारी बिल्कुल रियल टाइम जो लोकेशन है वो लोकेट कर जा रहे हैं। गजर मेरे को समझ नहीं रहा गजर कैसे लोकेट कर रहे हैं। लेसर तू ऊपर मत चढ़ यार, भाई साहब लेसर भाई अब तो जो है ना खत्म करके आएगा। बाकी एक फ्रैंकली को देखो, ये नहीं कि इनकी जो है गन ले हाथ में, बाकी फ्रैंक जो हाथ से मार रहा है। गजर ये बंदा फाइनली जा चुका है। ओ गजर यहाँ पर लड़ने का कोई फायदा नहीं, ऊपर की तरफ इतने बड़े हो गए, ओ तेरी भैंस की। लेसर देखो कहाँ पर चढ़ के बैठा हुआ है, लेसर नीचे की तरफ उतर जा यार, मैं संभाल लूंगा, मैं यहीं से मार दूंगा। देखो भाई लेसर कहाँ, ओबे तुम्हारा, अबे लेसर उतर जा भाई, लेसर अटक वटक कैसे जाएगा। बट कोई नहीं करता, यहाँ पर जो ना अपनी गाड़ी को उठाते हैं। मुझे लग रहा है ये जो गाड़ी है ये लेसर क्यों नहीं चाहिए। अबे जल्द से आके बैठ जाओ यार, जल्द से, बिल्कुल देरी मत करो। ओके यहाँ पर मैं तो बैठ चुका हूँ। अबे लेसर तू क्या, लो भाई साहब लेसर अटक वटक गया। ओ भाई लेसर नीचे की तरफ गिर चुका यार, फ्रैंकली पे आके बैठ रहा। लेसर तू भी जल्द से आके बैठ भाई, इतनी देरी मत कर। अबे लेसर क्या हो गया इसकी ऐसी, मुझे लग रहा है भाई लेसर, अबे गाड़ी की सीट तो ज्यादा है भाई। तो क्या जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, तो फाइनली जो लेसर है वो बैठ चुका भागी। भाई सब लेसर किस हिसाब से बैठा है, थोड़ी बहुत जो है टाँट निकली है लेसर की। तो कोई निकल यहाँ पर गाड़ी को जस्ट भगाता हूँ, और सीधे से अभी लेसर भी बता रहा है कैसे अभी ने एक टनल में निकलना पड़ेगा। तो कहते अगर हम यहाँ पर ज्यादा देर रुकेंगे ना, क्या पता कहते जो डगन बॉस की सिक्योरिटी है वो दोबारा से आके कैसे अटैक वटैक ना करने लगे। भाई साहब साइड हट जाओ यार, एक तो कहते यहाँ का जो ट्रैफिक है इतना ज्यादा खत्म है ना। तो कहते आप लोगों को पता होगा कौन सी टनल, बाकी अगर वहां पर है ना, मतलब कैसे लेसर के एक फ्रेंड रहते हैं पेज हरीश, ज्यादातर अगर वो जो है वहीं पे मिलती है। अब वैसे लेसर तो ये बोला कि तुम भी वहीं पे चलो जल्द से, क्योंकि गैसर एक टनल ही है जहाँ पर गैसर हम सेफ हो सकते हैं। अब गैसर उस टनल के अंदर गैसर कोई सिग्नल तो मिलता नहीं है, इसलिए गैसर कोई अगर बंदा हमको ट्रैक कर पा रहा होगा ना, मतलब गैसर मेरे को लग रहा है डगन बॉस ने गैसर काफी सारे हैकर्स और सीक्रेट एजेंट लगवा रखे हैं अपने अंडर में, तभी गैसर वो जो ना हमारी लोकेशन निकाल दे रहे हैं हमें। भाई साहब मैं घर पे था तब भी लोकेशन निकल जा रही थी, अब भाई मैं यहाँ पर आया तब भी लोकेशन निकल जा रही है। तो क्या जैसे कि आप लोग सामने तरफ देख पा रहे हो, तो यहाँ पे गाड़ी को भगाते सीधा गैसर अभी जाए उसी टनल पहुंचने वाला। भाई क्या ही टक्कर लगी है, कुछ ज्यादा मैं आगे फ्लो में, बट कोई नहीं गजर। एक तो गजर ये जो लेसर गाड़ी है भाई इतनी ज्यादा लोड ले रही है ना चलने में, बट कोई नहीं जैसे कर जो है अंदर की तरफ पहुंच तो चुका हूँ। बाकी गजर लेसर ने भाई पहली बार खर्चा वर्चा कर दिया गाड़ी में। ओ एक सेकंड, तो कोई नहीं गजर यहाँ पर जो तुम्हारे भाई ने काफी अच्छी तरीके से कुदा दिया गाड़ी को, बट कोई नहीं गजर यहाँ पर काफी जो तेजी में जो तुम्हारा भाई आगे तरफ भगाने वाला है इस गाड़ी को। बाकी तो गजर हमको जो है ना पेज हेरिस भी जो है यहीं पर देखने को मिल सकती है। अब गजर जो डगन बॉस की सिक्योरिटी है वो यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आ सकती है, क्योंकि गजर यहाँ पर कोई भी सिग्नल काम नहीं करता है, और यहाँ पर ट्रैकर भी एक तरीके से डिसेबल हो जाते हैं, क्योंकि गजर ये टनल इतनी ज़्यादा अंडरग्राउंड है ना। तो कोई नहीं, ओ एक सेकंड, यहाँ पर जाना किधर की तरफ है भाई, एक ही रास्ता दे रखा है, और लेसर तो ये बोले कि आगे की तरफ ही चलते रहो। बट कोई नहीं गजर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आगे की तरफ मैं आ चुका हूँ। अब देखते हैं जो लेसर, ओ भाई सब सॉरी यार भाई वो वेल्डिंग करने में लग रहा था। बट कोई नहीं कहते यहाँ पर लेसर तो ये बोला है गाइस गाड़ी को जो नहीं यहीं पर लगा दो साइड में। ओ क्या यहाँ पर गाड़ी को मैं यहीं पर लगा दूँ जल्द से, भाई ट्रेन व्रेन ना आ जाए कभी कट कुट के अलग हो जाए भाई। तो कोई नहीं, ओ गन अंदर की तरफ रख लेता हूँ। अब यहाँ पर जैसे लेसर से बात कर लेता हूँ, लेसर उतर जाए भाई। एक तब मैंने बैठने के लिए कहा था, तब तो बैठ रहा था, अब मैं उतरने के लिए बोल रहा हूँ तो भाई सब पसर के बैठा हुआ है। तो क्या जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, तो गजर यहाँ पर लेसर से बात हो चुकी है। अब गजर लेसर ये बोला है कि गजर डगन बॉस की जो लोकेशन है वो तो नहीं निकल पाई है, लेकिन गजर एक बंदा है। अब गजर उसी होटल में ना गजर डगन बॉस रुका था। अब गजर वो जो होटल का मालिक है ना, वो गजर डगन बॉस का काफी ज्यादा अच्छा दोस्त है। ये गजर लेसर ने पता नहीं कैसे निकाल लिया है। अब गजर जो लेसर का दिमाग है आप लोगों को कितनी ज्यादा तेज चलता है। अब गजर यहाँ पर जो है गजर लेसर ये बोले गजर अगर हमने उस बंदे को किडनैप कर लेना तो सीधी सी बात है गजर हम जो है डगन बॉस के पास इजीली पहुंच सकते हैं, क्योंकि गजर होटल में रुकने के लिए ना गजर पहली बात तो आईडी कार्ड चाहिए होता है। अब गजर डगन बॉस ने अपना आईडी दिखाया होगा तो गजर उसी के अंदर सब कुछ है। अगर गजर हमें एक आईडी कार्ड की फोटो मिल जाती है ना तो यहाँ पर काफी ज्यादा बड़े सीन हो जाएगा। और एक सेकंड में आया किधर की तरफ से था भाई, एक सेकंड भाई साहब मेरे को वापस जाना पड़ेगा क्या यहाँ से भाई साहब।
दोबारा से गजर यहाँ से वापस निकलते हैं और सीधे गजर अभी उसी होटल में निकलते हैं। वहाँ पर गजर अगर वो बंदा नहीं बताएगा ना तो भाई मैं मत्था सुझाव देने वाला हूँ। बाकी गजर लेसर जो है वो यहीं पे रहने वाला है। और गजर जो पेज हैरिस है ना वो गजर अभी इसकी जो टनल है काफ़ी ज़्यादा आगे तक जा रही है, तो गजर उसको जो बेस है काफ़ी तक आ गया है। अब लेसर ये बोला था कि तुम मेरे को यहीं पर उतार दो, वो अपना आगे की तरफ चला जाएगा पेज हैरिस की गाड़ी से। क्या जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो तो गजर यहाँ पर गाड़ी को भगाते भगा सीधा गजर अभी उसी होटल में पहुंच चुका हूँ। ओ भाई साहब एक सेकंड, यहाँ पर जो भाई ये लोमड़ी भाग रही है, डॉग भाग रहा है, मेरे को समझ नहीं आ रहा, बट आई थिंक डॉग ही है भाई, लोमड़ी तो नहीं लग रही है। बाकी का सर आप लोग ये होटल देख पा रहे हो भाई, कितना ज़्यादा बड़ा होटल बना रखा भाई। अबे रेगिस्तान के बीच में कौन सा होटल होता है, तो कोई नहीं गजर इतना ज़्यादा बड़ा होटल है। आगे की तरफ से आप लोग मत था देखो, मतलब भाई इसका जो बॉस है मेरे को भाई उससे बात करनी। गाड़ी को मैं यहीं पर लगा तो जस्ट है और सीधा गजर अभी जो है अंदर की तरफ निकलते हैं। गजर मैं इनसे बात कर लेता हूँ, वैसे भी गजर होटल है यार, कोई भी आ जा सकता है, बट कोई तब भी एक बार इनसे बात कर लेता हूँ। तो क्या गजर यहाँ पर उसके गार्ड से बात हो चुकी है। अब गजर यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बोल रहा है कि तुम अंदर जा सकते हो। बाकी तो गजर ये ना पब्लिक होटल है, तो कोई नहीं गजर। ओ भाई साहब, ओ तेरी भैंस की भाई कितना ज़्यादा बड़ा बना रखा भाई। यहाँ पर मैं उस बंदे को कहाँ ढूंढूंगा गजर, यहाँ पर इतने सारे बंदे हैं। गजर सीधी सी बात है गजर, यहाँ के जो रिसेप्शन है ना उससे बात करनी पड़ेगी और उससे मैं एक बार पूछ लूँगा कि गजर यहाँ का जो बॉस है वो किधर की तरफ है। और ये बंदा कैसे घूम रहा है भाई, काफ़ी ज़्यादा चौड़ में घूम रहा है गजर, यहाँ पर देखना पड़ेगा। ओ एक सेकेंड, इस बंदे को क्या करंट लग चुका है, इस बंदे उसको क्या होगा। बाकी अगर रिसेप्शन तो ये रहा, एक सेकंड यार यहाँ पर तो भीड़ से लग रही है। आग की तरफ जस्ट चलता हूँ, ये बंदा मेरे को जो है थोड़ा खाली से लग रहा है, इससे बात तो करूँगा अभी। बाकी गजर यहाँ पर ना इन्होंने कैसीनो वैसीनो बना रखे हैं। ओ नाच गाना चल रहा है भाई, क्या सीन चल रहा है भाई साहब। गजर वहाँ पर नाच गाना कर रखा है। बाकी तो गजर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अमीर बंदे आए हुए हैं, तो कोई नहीं। यहाँ पर भाई कैसीनो वैसीनो भी बना रखा है इन्होंने भाई, पूरा जो है ना एक तरीके से सट्टा वट्टा का अड्डा बना रखा है। तो कोई नहीं, यहाँ पर जैसे इससे बात कर रहा हूँ, ये वाली जो रिसेप्शन ना ये मेरे को थोड़ा ठीक लग रहा है। तो क्या यहाँ पर मेरे इस बंदे से बात हो चुकी है। अब गजर ये जो बंदा ना ये बोला कि जो बॉस है वो तो गजर रूम नंबर 31 में है, लेकिन गजर वो है ना अभी बिजी है। अब गजर यहाँ पर बिजी भाड़ में जाए, मेरे को उससे बात करनी है तुम्हारी ऐसे की तरह बेटा, मजा चखा दूंगा। बाकी गजर ये बोला रूम नंबर 31 ऊपर की तरफ है, लेकिन गजर इसने मेरे को अभी साफ मना कर दिया कि ऊपर जाना नहीं है। मतलब गजर जो बॉस है ना वो बिजी है। और यहाँ पर भाई गन वन क्या कर रखा है भाई इन्होंने, बट कोई नहीं। यहाँ पर गजर ये दारू वारू सुट्टा उट्टा मारे आ रहे हैं। गजर मैं ऊपर की तरफ निकलता हूँ और देखना पड़ेगा जो ऊपर जाने का रास्ता है किधर की तरफ। बाकी तो भाई साहब जी नाच गाना चल रहा है और सिक्योरिटी काफी ज्यादा टाइट है आगे। तो कोई नहीं गजर यहाँ पर ऊपर जाने का रास्ता में भी आई थिंक लिफ्ट में ना इधर की तरफ ही देखी थी। और ये क्या बना कि उन्होंने ये कुछ ना कुछ सीन तो बना रखे हैं भाई, पूरा ना लॉक कर रखा है। तो कोई नहीं गजर यहाँ पर ऊपर की तरफ एक सेकेंड सर जी, ऊपर जाने का रास्ता किधर की तरफ है भाई, मैं पूरा ये घूम लिया। ओ क्या जी, हाँ अरे यार लिफ्ट ये रही और मैं भाई पूरा घूम रहा था। ओ क्या यहाँ पर मैं ऊपर की तरफ आ चुका हूँ। बाकी यार एक सेकंड, यहाँ पर तो गजर गार्ड खड़ा हुआ है। और रूम नंबर 31 ये कौन सा है, यहाँ पर भी एक सिक्योरिटी गार्ड खड़ा हुआ है। यहाँ पर तो रूम नंबर आई थिंक 26 है, नहीं यार ओके यार 24, 25, 31 तो गजर ऊपर ही होना चाहिए। बट कोई नहीं गजर ऊपर की तरफ और निकलते हैं। और ये क्या है भाई, एक सेकेंड, यहाँ पर 21 है और 22, 23 मतलब गैस रूम नंबर जो 31 है वो ऊपर ही होगा। अब ऊपर जाने का रास्ता किधर की तरफ से, तो क्या मेरे को जो है लिफ्ट दिख चुकी है। अब अगर दोबारा से ऊपर की तरफ निकलते हैं। ओ क्या यहाँ पर दोबारा से मैं जो ऊपर की तरफ आ चुका हूँ। अब रूम नंबर 31 भाई साहब, भाई क्या बना रखा है उन्होंने, कितना ज़्यादा तगड़ा नजर आ रहा है भाई। टूट ना जाए, अगर टूट गया ना भाई मैं नीचे की तरफ जाके गिरने वाला हूँ भाई। गिलास बना रखा है, अगर गिरने के वाला हूँ, अगर ये गिरी भी ना, ये गिलास टूटा तो भाई साहब डायरेक्ट मौत होनी है भाई, कोई बचने के चांस नहीं है, आत्मवाद में सब बाहर जाएगी। बट कोई नहीं गैस, गैलरी का भी काफी तगड़ा आ रहा है। बट मेरे को एक बात समझ नहीं कि यहाँ पर जो डगन बॉस आया किस लिए था। वैसे आया होगा तो किसी काम के लिए आया होगा। बाकी ऐसे आप लोग यहाँ से नज़ारे देख पाओगे कितना ज़्यादा तगड़ा नज़ारा आ रखा है। बट कोई नहीं, यहाँ पर 31 यहाँ 3 के अच्छी तो लिफ्ट है आई थिंक। बट कोई नहीं कहते यहाँ पर उधर की तरफ निकल के देखते हैं और देखते हैं जो रूम नंबर 31 है वो किधर की तरफ है। ओके यहाँ पर 33 मेरे को दिख चुका है, 31 मेरे को दिख चुका है। अभी यहाँ से जल्दी से अंदर की तरफ निकलता हूँ यार, यहाँ पर तो गार्ड खड़े हुए हैं। तो कोई नहीं कहते यहाँ पर इसे बात कर लेता हूँ। ओके यहाँ पर इसके सिक्योरिटी गार्ड से बात हो चुकी है। अब सर ये जो सिक्योरिटी गार्ड है ये बोल रहा है कि सामने की तरफ आप लोग जो बंदा देख पा रहे हो सर यही बॉस है। ये बोल रहा है कि कुछ 5-10 मिनट वेट करो। ओ सर अबे क्या सीन हो रखा है भाई, पागल वागल तो नहीं होगा, टकले सर फाड़ दूंगा भाई। सब पता नहीं कहाँ आ जा रहा है भाई, पूरा चौड़ा हो गया था। बट कोई नहीं कहते यहाँ पर थोड़ी देर वेट कर लेते हैं। और मैं नहीं चाहता कि यहाँ पर थोड़ी बहुत लड़ाई हो, क्योंकि यहाँ पर इतने सारे गैस वैस आए हुए हैं, इनका ही नुकसान होने वाला है भाई। इतना ज़्यादा बड़ा इन्होंने होटल बना रखा है। तो कोई नहीं कहते यहाँ पर थोड़ा वेट करते हैं और देखते हैं ये जो इसकी बॉस की मीटिंग है ना ये कब तक खत्म होती है भाई। मीटिंग घंटा हो रही है, वो मेरे सामने की तरफ खड़ा हुआ है भाई, टीवी देख रहा है, मीटिंग कर रहा है वो। तो कोई नहीं, तो क्या जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, तो गजर खड़े खड़े मेरे को कम से कम आधा घंटा हो चुका है। लेकिन गजर ये जो चूरन है ना ये बता ही नहीं रहे कि अंदर जा नहीं जाना तुम्हारी है बेटा, बजा दुकान को। लास्ट टाइम और पूछूंगा, अगर बता दे तो सही, नहीं तो गजर यहाँ पर ना मैं भूत बनाने वाला हूँ। तो क्या जैसा मैंने सोचा था वैसे हुआ है। अब गजर ये दोबारा से मना कर रहा है, ये बोल रहा है कि गजर अभी ना मेरे को 5 घंटे वेट करना पड़ेगा। अब पागल वागल तो नहीं होगा, पहले तो बोल रहा था
5 मिनट अब 5 घंटे रुको रुको रुको। यहाँ गजर मेरी स्टन गन की तरफ है भाई, यहाँ पर मैंने इनका भूत बनाने वाला हूँ बेटा, बहुत चोड़े हो रहे हो। बट कोई नहीं गजर, यहाँ पर तुम्हारे भाई ने स्टन गन निकाल लिया है, तेरी है, निकल यहाँ से। एक गिर गया और तू भी निकल यहाँ से। ओके इस वजह मैं रख के बजा के, अबे कैसे खड़ा हुआ है, अबे इसकी भैंस क्या जान कितनी देर है भाई, ये फाइनली जा चुका है। ओ गैसे यहाँ पर अभी किसी को पता नहीं चला है। यहाँ से गैसे गन अंदर की तरफ रखता हूँ और सीधा गैसे आगे तरफ निकलता हूँ। बॉस मेरे को जो सामने तरफ दिख चुका है, एक बंदा ये भी है, इसको बाद में बताऊंगा। पहले गैसे यहाँ पर ये बॉस से बात करता हूँ, बेटा चौड़ा कितना हो रहा है ये। तो क्या यहाँ पर मेरी बॉस से बात हो चुकी है। अब गैसे यहाँ पर मैंने इसका बॉस से पूछा कि डगन बॉस यहाँ पर आया था किस लिए आया था। अब गैसे ये जो बंदा ने ये बोलेगा तुम कौन हो और मैं तुमको क्यों ही बताऊँ कि डगन बॉस किस लिए आया था। भाई चोर तो बहुत ज्यादा रहा है। गैसे यहाँ पर मेरे को जो इसका बत्था बजाना पड़ेगा। और यहाँ पर एक बंदा खड़ा हुआ था, वो चला गया क्या, वो रहा अंदर की तरफ है। रुको रुको रुको, इसको जो है ना अंदर की तरफ भाई करने में क्या लग रहा है भाई। रुको रुको, मैं तेरे को जिंदगी से जो है तेरी ऐसी की तैसी। तो क्या यहाँ पर जो है मैंने इसका पूरा पानी निकाल दिया, काफी तो बड़े। ओ भाई अबे जान कितनी देर है भाई। ओ क्या यहाँ पर काफी तो बड़े सीन हो चुका है। अब गैस यहाँ पर ये बंदा किधर कितना बहुत चौड़ा आ रही है, मैं तेरी ऐसी की तैसी। ओ भाई अबे गन कैसे निकाल ली भाई इसने, अबे कितने ज्यादा बड़ा बंदा हो रहा है। ओके यहाँ पर मैंने उसके 2 रैप्टर तो बजा दिए। अब गैस इसे पता करना पड़ेगा क्या, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। फाइनली ये जो बंदा है ये मेरे साथ चलने के लिए रेडी हो चुका है। भाई चले क्यों नहीं भाई, मैं इसका मत्था नहीं सुझा दूंगा। बाकी अगर ये बंदा ने ये बोला कि मैं तुम्हें सब कुछ बताने के लिए तैयार हूँ, बस तुम मेरे को जाने दो। बाकी बेटा तेरे को जाने दो क्या, तू मेरे पीछे की तरफ आया। बाकी अगर यहाँ पर जो है अभी तक मुझे लग रहा है कैमरे तो नहीं लग रहे होंगे यहाँ पर। और जैसे अभी ना किसी को पता भी नहीं चला है, तो सबसे पहले तो नीचे की तरफ निकलता हूँ। और ये जो बंदा ये मेरे पीछे की तरफ आ रहा है, आएगा क्यों नहीं भाई, मैं इसका मत्था सुझा दूंगा। यहाँ पर एक बंदा हो रहा है, रुको रुको रुको, पता नहीं क्या ही करने में, यहाँ की सिक्योरिटी करने में लग रहा है। गैस नीचे की तरफ जस्ट चल लेते। ओ क्या यहाँ पर नीचे की तरफ आ चुका। ओ निकलते ओ भाई साहब, अच्छा बेटा इतने बड़े हो गया। ओ क्या ये बंदा भी जा चुका है और तू भी निकल बेटा, तू क्या कर रहा है यहाँ पर। गैस हाँ जस्ट नीचे की तरफ निकलते हैं। और सर आप भी निकल यहाँ से, आपके यहाँ पर मूर्ति देखने हो क्या। तो क्या यहाँ पर सबसे नीचे वाले फ्लोर में आज तुम्हारी ऐसी बेटा इतने बड़े हो क्या, मेरे से लड़ोगे। ओ क्या ये बंदा भी गया, ये बंदा भी गया। ओ तेरी ऐसी तरह से निकल यहाँ से। और तू भी निकल। चाचा जी आप क्या कर रहे हैं यहाँ पर, चाचा का तो जो है भाई मैंने सर ही फाड़ दिया है। ओ गैस अगर मैं हर किसी को मारने लगा ना तो सीधी सी बात है, यहाँ पर जो काफी ज्यादा टाइम लगने वाला है। ये बंदा किधर की तरफ आएगा भाई, इसको बुलाना पड़ेगा जल्दी से। ओके जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, ये जो बंदा है ये भी आ चुका है। बेटा जल्दी से गाड़ी के अंदर आकर बैठ जा। पुलिस का क्या सीन है भाई। ओ चलिए आप यहाँ से 1 घंटे से पता नहीं क्या ही जो है बस सायरन बजाने में लग रहे हैं। गजर यहाँ पर मैं अपना बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करने वाला। बेटा जल्दी से आगे बैठ जा भाई, इसको खुद पता है भाई, अगर ये नहीं बैठेगा भाई साहब यहाँ पर मैं इसका मसला सुझा दूंगा। यहाँ पर कितना ज्यादा बड़ा होटल, भाई होटल के अंदर भाई साहब बॉस को चुरा के ले जा रहे हैं। रुको यहाँ पर ना इनके अंदर काफी ज्यादा हिम्मत आ चुकी है। निकल तू। ओ मतलब उसको मारा है तो बात है, दूसरा जो बंदा है वो आगे बैठ कर सोच रहा है मैं गाड़ी चला लूंगा। ओ भाई साहब हेलीकॉप्टर भी आ चुके हैं। बट कोई निकल यहाँ पर गाड़ी को भगाते हैं। अगर कहते यहाँ पर ज्यादा रुको ना तो क्या पता कहते ये जो पुलिस वाले हैं ये दोबारा से ओ भाई साहब अच्छा हुआ गया यहाँ पर तुम्हारे भाई ने कट मार लिया है। अगर कहते यहाँ पर मैं इसी रोड जाऊँगा तो कहते यहाँ पर जो है ये जो लोग हैं ये मेरे को इजीली पकड़ लेंगे। और आके तो जल्द से निकलता हूँ और भाई मैं कोई और रोड से जाने वाला हूँ। एक सेकंड जो हेलीकॉप्टर वाला ना ये मेरा दिमाग खराब कर रहा है। 1 घंटे से रुक जा तेरी ऐसी की तरह। ये हेलीकॉप्टर वाला ना मेरे आरपीजी की तरफ है। अबे बेटा तू भी 1-2 गन अगर तूने ले रखी हो तो बजा देना। ओ भाई साहब ओ भाई ओके गाइस ये बंदा जो मेरे साथ देने के लिए रेडी हो चुका है, ये सोच रहा है तो भाई हमारी टीम में आ चुका है। ओके गाइस यहाँ पर जो फाइनली गाइस ये जो पुलिस वाले का हेलीकॉप्टर है ना ये गाइस मैंने खत्म कर दिया है। बाकी गाइस यहाँ पर जो ना अब गाइस यहाँ पर पुलिस का जो माहौल है वो शांत हो चुका है। थोड़ी देर ये वेट करते हैं। तो क्या जैसे कि आप लोग सामने की तरफ देख पा रहे हो तो गाइस अपनी मर्सिडीज को भगाते सीधा गाइस अभी जो है ना काफी ज्यादा आगे आ चुका हूँ। अब गाइस मेरे को खुद पता नहीं है गाइस मैं कहाँ पर ही आ चुका हूँ। ओ एक सेकेंड ये क्या है भाई, यहाँ पर तो गाइस कोई एक तरीके वेयर हाउस रखा है तो कोई नहीं इसी के अंदर निकलते हैं। और यहाँ पर एक आगे तरफ बंदा भी खड़ा हुआ है। यहाँ पर ट्रैक्टर वैक्टर खड़े हुए हैं तो कोई नहीं यहाँ पर भाई छुपने के लिए काफी ज्यादा बढ़िया हमको जो है जगह मिल चुकी है। मैंने क्या ही पकड़ रखा है। बाकी अगर उस बंदे ने हमको देख लिया आई थिंक तो यहाँ पर जो हर बंदे को हमको खत्म करना पड़ेगा। जिसने भी अगर हमको देखा निकल तेरी ऐसे मोटे क्या कर रहे हैं यहाँ पर सुट्टा मार रहा खड़ा होगा भाई साहब अकेला सुट्टा मार रहा है इतनी धूप में। बाकी तो कोई नहीं कहते यहाँ पर सबसे पहले तो कहते यहाँ पर ना लैसे से बात करनी पड़ेगी और मैं लैसे बता दूंगा कि कैसे ये जो बंदा है ये मैंने पकड़ लिया जैसे करके। फिर कैसे लैसर ये देखते हैं कि कैसे इस बंदे को जो है टनल के अंदर लेके जाना है, कहाँ पर लेके जाना है इसको। कैसे इतनी बुरी तरह टॉर्चर करने वाले ना भाई साहब इसका मत्था सो जाते हैं। ओ भाई साहब भाई क्या सीन हो गया भाई, मैं कहाँ से कहाँ कूद गया। अभी कैसे अगर मैंने बिग माफी के भाई के पास कॉल कर दी ना तो कैसे बिग माफी का भाई तो ये कहेगा कि इस बंदे को मेरे पास लेकर आओ हम अच्छे तरीके से टॉर्चर कर देंगे। लेकिन कैसे इसको मारना नहीं है, इससे कैसे डगन बॉस के भाई के बारे में सब कुछ पूछना है। ओ भाई अबे साइड हो जो तेरी ऐसी की तैसी। तो क्या यहाँ पे लैसे बात हो चुकी है। अब गजर लैसे से ये बोला है कि वो गजर यहीं पे आ रहा है फ्रैंकलिन के साथ। गजर ये तो काफी ज्यादा बड़े बात हो चुकी है। गजर जो लैसर है वो कोई भी गजर गलती नहीं करना चाहता कि गजर जो डगन बॉस की सिक्योरिटी ना वो गजर हमेशा आ रही है हमारे लोकेशन को ट्रैक करके। तो गजर यहाँ पर थोड़ा वेट करते हैं और देखते हैं गजर जो लैसर है वो कब तक आता है। तो चलो गजर आई थिंक आज की वीडियो के लिए बस देखते हैं। वीडियो को अच्छी लगे अच्छी लाइक करना,
चैनल पे तो सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ इसके अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।